ठीक है, पीछे हाथ ये पकड़िए, मोड़िए। ठीक है, ओके, शोल्डर है क्या आपको? हाँ, ऑपरेशन हुआ है क्या? कोई एक आ रहा है। ठीक है, ये लिया, ये हाथ नीचे जान दो, नीचे जान दो, बस। ठीक है, इसमें कुछ भी नहीं है, सेम है, बस सेम जगह पे आपको प्रेशर क्रिएट करना है। ठीक है। बात करो नहीं, तुम्हें हल्का